पुष्पा पुष्पा नाम है मेरा। मैं झुकेगा नहीं साला। तेरा तो बाप ही झुकेगा, तू खबर तो रख, ये झुकेगा नहीं साला। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सबका स्वागत है अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, आज का वीडियो भाई कतई ही मजेदार होने वाला है और जिन लोगों को मैं आज आपके लिए लाया हूँ उन सभी लोगों को देखकर आप एक बात कहने पर तो मजबूर ही हो जाओगे। तो वीडियो पूरी देखना क्योंकि आपको हंसाने की जिम्मेदारी हमारी है। शाबाश। अब यार हम छोटे थे तो हम सभी लोग बहुत बार जादू के शो टीवी पर या सर्कस में देखने तो जाते ही थे, लेकिन जब कुछ पापा की परियों के सामने जादू होता है तो वो देख के क्या कर जाती है। जहाँ ये लड़का इस लड़की को मैजिक ट्रिक दिखा रहा था, जहाँ एक कागज को वो पैसों में तब्दील कर लेता है। No, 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 no. और उसे देखने के बाद देखिए इस लड़की ने क्या किया। बस हवा निकल गई। दोस्तों, आपने ये मुहावरा तो सुना ही होगा कि धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का। तो उसी मुहावरे का आज जीता जागता उदाहरण इस क्लिप में देख लो, जहाँ कैसे ये आदमी ना तो उस पार जा पा रहा है ना तो इस पार आ पा रहा है। ये फंस गए। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। अब यार अगर आपने पुष्पा फिल्म देखी होगी तो आपको अल्लू अर्जुन का ये डायलॉग भी याद ही होगा, जहाँ वो कहते हैं कि पुष्पा पुष्पराज, मैं झुकेगा नहीं। तो यही सीन देखकर ये पापा की परी भी उसी डायलॉग पर अपनी इंस्टाग्राम रील बनाने चली थी, लेकिन पीछे से उसके बॉयफ्रेंड ने आकर जो बोला वो सुनकर आप अपने कानों पर यकीन नहीं करोगे। पुष्पा पुष्पा नाम है मेरा। मैं झुकेगा नहीं साला। तेरा तो बाप ही झुकेगा, तू खबर तो रख, ये झुकेगा नहीं साला। सही खेलिया बहन। यार स्कूल के किसी फंक्शन में भाई जब टीचर किसी बैक बेंचर वाले स्टूडेंट को फंक्शन में कुछ परफॉर्मेंस देने को बोलती है तो देखिए वो स्टूडेंट अपना टैलेंट कैसे दिखाता है। अब यार जहाँ कोरोना में सारी स्कूल कॉलेजें बंद थी तो वहीं ऑनलाइन क्लासेस बड़े ही जोरों शोरों से चल रही थी और ऑनलाइन क्लास में पढ़ाई के बिना सब कुछ होता था और स्टूडेंट भी अपने टीचर को भैया जम के परेशान करने का एक मौका नहीं छोड़ते थे, जैसा कि इस क्लिप में ही देख लो, जहाँ स्टूडेंट ने देखिए टीचर से क्या सवाल पूछ लिया। तो यहाँ पे वेरिएशन ज्यादा होते हैं और इसीलिए ये एवोल्यूशन का बनता है बेसिस। थैंक यू यार, प्रैक्टिकल तो मैं नहीं कराती बायोलॉजी के, बट आई विल थिंक अबाउट। यार ये कितनी औसम है। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। फ्रेंड्स, कच्चे बादाम गाने का क्रेज तो हर जगह फैला हुआ है और सोशल मीडिया पर भी कोई ना कोई कच्चे बादाम गीत पर अपना टैलेंट दिखाई रहा है। तो वैसे में जब ये माँ अपनी बच्ची को पढ़ाते पढ़ाते बादाम का नाम ले लेती है तो देखिए उसे सुनने के बाद ये बच्ची क्या कर गई। अब यार आपने बहुत से लोगों को डांस करते हुए तो देखा ही होगा, जहाँ वो अकेले या फिर किसी के साथ डांस करते हैं, लेकिन अब इस ताऊ को देखिए जो सिलेंडर के साथ डांस कर रहे हैं। अब मुझे तो लग ही रहा है कि मार्केट में नया सिलेंडर डांस आया है। यार अब पेट्रोल के इतने बढ़े हुए दामों में जब भी कोई कस्टमर पेट्रोल पुरवाने जाता है तो उन सभी लोगों का गुस्सा ठंडा करने के लिए देखिए पेट्रोल पंप वालों ने क्या किया है।
सब ये किसका बच्चा है जिसकी हरकतें तो बिल्कुल उसके पापा पर ही गई है। बड़ा हरामी हो। दोस्तों, अगर आप अपने किसी दोस्त का ब्रेकअप उसकी गर्लफ्रेंड से करवाना चाहते हो तो उसका मास्टर प्लान मैं आज आपके लिए लाया हूँ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जहाँ आपको एक कैमरा लेकर अपने दोस्त और उसकी गर्लफ्रेंड के सामने खड़ा रहना है और कुछ ऐसा कर डालना है। अब यार सच्ची में इससे तो 100% आपके दोस्त का ब्रेकअप पक्का समझो। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। यार अब जरा इस क्लिप को देखो, जहाँ जब जन्मदिन पर इस लड़की को उसके पेरेंट्स गिफ्ट में एप्पल का फोन देते हैं तो उसे देखकर लड़की का खुशी का मानो तो ठिकाना ही नहीं रहता। लेकिन जब वो बॉक्स खोलती है तो देखिए उसमें क्या निकलता है। ये क्या है? फ्रेंड्स, जब चुटनी के टाइम पर ये सब नेता अपने अपने पार्टी का प्रचार करने में व्यस्त होते हैं तो वहाँ कुछ कार्यकर्ता ऐसे भी होते हैं जो कुछ ऐसा कह जाते हैं। अब इस नेता की बातें तो सुनिए। अगर लालाराम जैसे को टिकट मिलता है सोजत जिला पाली राजस्थान से तो सबसे पहले हिमालय का पानी सोजत में पहुंचाया जाएगा। अगर लालाराम रेगर को टिकट मिला तो वही सबसे पहले मिशन ये रहेगा कि मेहंदी के उद्योग को दुनिया के नक्शे पे लाया जाए। और लालाराम रेगर है कौन? लालाराम रेगर मैं स्वयं हूँ। बुद्धि बहुत तेज है। दोस्तों, अपने पापा की परियों को तो बहुत बार स्कूटी चलाते हुए देखा होगा और आप बखूबी भी जानते होंगे कि ये परिया कैसी स्कूटी चलाती है। लेकिन आज मैं एक माँ का मगरमच्छ भी लाया हूँ जो पापा की परियों को पूरी टक्कर देने में पीछे नहीं हटा। तो आप ही देखिए। नो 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 नो। अब यारो, जब कोई शहर की छोरी को शादी के बाद गांव में खेती करनी पड़ती है तो वो देखिए भाई साहब बिल्कुल इस तरीके से ही पौधे लगाती होगी। भाइयों, जब ज्यादा बारिश होने पर हर जगह पानी भर जाता है तो कुछ मूर्ख लोग देखिए अपने घरों में से कैसे पानी निकालते हैं। नो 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 नो। अब फ्रेंड्स, जरा इस क्लिप को देखो, जहाँ ये आदमी इन लड़कियों के साथ घोस्ट बनकर प्रैंक करता है और उसे देखने के बाद दूसरी लड़की तो तुरंत वहाँ से भाग गई। लेकिन अगली लड़की ने जो किया वो देखकर आप हैरान रह जाओगे। हाँ तो यारो, आपको आज का वीडियो कैसा लगा वो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सबका शुक्रिया। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।